अभी तक तो खबरें सामने आती थी कि यहाँ ईवीएम खराब है, वहाँ ईवीएम खराब है, लेकिन अब तो आलम ये हो चुका है कि खराब ईवीएम पर ही मतदान करवाया जा रहा है, वो भी धड़ल्ले से करवाया जा रहा है। जी हाँ, चौंकिए मत, सच है। मशीन खराब है, मशीन चल ही नहीं रहा है। अब फिंगर दे के सब निकाल ला में आनंद दिला गया ना, उससे क्या मतलब? जिसको हमको देना उसको नहीं देंगे। हाँ, एजेंट भी देख रहे हैं। क्या हो रहा है? दिक्कत क्या हो रही है? दिक्कत है कि मशीन बंद हो गया, खाली बस फिंगर मार के चल जाओ। फिंगर मार के चल जाओ। हाँ, बस फिंगर मार के चल जाओ। आवाज नहीं दे रहा है, आवाज दे ही नहीं रहा है, कंप्यूटर में दिखाई दे रहा है। कंप्यूटर दे भी नहीं कर रहे तो केस पे देंगे, बताइए। तो ये वीडियो उत्तर प्रदेश के बलिया का है। आप देख सकते हैं, महिला का कहना है कि फर्जी बटन दबवा रहे हैं, ना ही आवाज आ रही है और ना ही पर्ची निकल रही है। ये वही बलिया है जहां के बागी तेवरों से गृह मंत्री अमित शाह टेंशन में दिखाई दे रहे हैं। अब इसी बलिया में खेला कितने चरम पर चल रहा है, इस वीडियो से और दावे से अंदाजा आप लगा सकते हैं।